have with me Dr. Kailash Srivastava, the Honorable Vice-Chancellor for this university. First of all, a very hearty thanks to all the members of the press and media for taking out time to come here. We have arranged this press conference to brief all our friends in the media about the event, a very landmark event that is going to happen tomorrow. The event is the inauguration of this big campus of this university at the hands of the auspicious hands of the Honorable Chief Minister of Madhya Pradesh, Honorable Sri Shivraj Singh Chauhan ji. The program, which was slated at 6 p.m., has actually now been preponed by the Chief Minister's office, and it will take place at 3 o'clock. So, we would be very grateful if all of you can make a note of the change in the timing for tomorrow. The, as I mentioned, the Kalka Karikram so, having said that, I think I may have interacted with some of you 4 years back when this campus experienced its another landmark event in its journey, which was the Bhumi Pujan at the hands of again the Honorable Chief Minister of Madhya Pradesh. It was in June that the Bhumi Pujan had happened 4 years back, and that time it was a barren land, just a piece of land, and as you can all see it, that today the the big campus has come up. We have constructed about 8 lakh square feet of construction of various academic blocks, the library, the auditorium, the hostels, the mess, canteen, some facilities here. So this is the largest construction project in Indore at the one place of about 8 lakh square feet. And the block that we are all located in is the management block. Besides us is the engineering block. और जहाँ से आप कैंपस में अंदर आए थे वहाँ पे राइट साइड में अगर आप देखे होंगे तो हॉस्टल्स आर देयर विच आर ऑल्सो फुली फंक्शनल. दिस इज अ रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी. हॉस्टल्स के साथ वी ऑल्सो हैव द डाइनिंग फैसिलिटी, देन द मेस एंड द कैंटीन फॉर द डे स्कॉलर्स. And we also have other places of study like the library, the laboratories, the classrooms, and the other infrastructure which is required. To date, Symbiosis has invested about 280 crores in this project, but by the end of the financial by the end of this financial year, we could have invested close to about 300 crores. Chobi construction is still ongoing. So the construction which is ongoing is the auditorium, which has come above plinth level. And within the next 3 to 4 months, the auditorium ka kaam jo hai wo pura ho jayega. The library, the civil work is completed, or jo interior ka jo kaam hai wo abhi shuru ho raha hai. But already we have made a library on the top floor of this building, which is a fully functional library for students. But ये एक additional centralized library है जो कि इस building के पीछे में हो रही है. और canteen और mess का जो construction है वो पूरा हो गया है. Students have started using the canteen also and the mess. So this is in short some information about the university. 2 years back, the university commenced its operations. We launched, this is by the way India's first skill development university. And 2 years back, we launched programs such as in management undergraduate program, in retail management, in banking and financial services management. And then we also have engineering courses, BTech programs in computer science and IT, in automobile engineering, in mechatronics engineering, which is a very upcoming branch and a lot of manpower is required in this area. So these kind of courses we have already launched, and we received a huge response.
in the first year as well as in the second year, and close to about 800 students are studying on this campus in various programs. This being a skill university, there are some highlights of this university. जैसे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा focus जो है वो skill development पे या practical component जो होता है उस पर दिया जाता है. तो curriculum में almost 70% focus skill development practical training के ऊपर दिया जाता है, जिससे कि जो actually place of work में जो भी चीज़ें बच्चे जिस type की machinery use करेंगे, जिस type का scenario वो face करेंगे job में, employment में, उसकी पूरी ट्रेनिंग उनको ऑन कैंपस की दी जाती है. और जो भी कोर्सेज है वो इंडस्ट्री कोलैबोरेशन में शुरू किए हैं, जैसे ऑटोमोबाइल में है तो जॉन डियर, मान ट्रक्स है, फोर्स मोटर्स है, ऐसे कई कंपनियां हैं जो वॉल्वो आइशर, जिनसे टाई अप करके ये कोर्सेज ऑटोमोबाइल और मैकेट्रॉनिक्स के शुरू किए थे. कंप्यूटर साइंस में इंपिटस है, जिनके कोलैबोरेशन में ये प्रोग्राम शुरू हुआ है. बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर में HDFC है, कोटक है, बारबी है, ऐसी संस्थाएं हैं जिनके कोलैबोरेशन में वो कोर्स शुरू किया था. रिटेल सेक्टर का जो कोर्स है वो फ्यूचर ग्रुप, जिनके बिग बाजार, सेंट्रल, इस टाइप की चेन्स है, उनके कोलैबोरेशन में और शॉपर स्टॉप के कोलैबोरेशन में ये कोर्सेज शुरू हुए. तो ये इस यूनिवर्सिटी की खासियत है कि जो भी कोर्सेज शुरू हुए हैं वो पूरी तरीके से इंडस्ट्री के साथ बैठ के उनको जिस टाइप की रिक्वायरमेंट है उस टाइप का करिकुलम में हमने इनोवेशन लाया हुआ है. और इंडस्ट्री यहाँ पे बड़े नंबर्स में ट्रेनिंग के लिए भी आती है, फैकल्टी तो है ही है. ये शायद इंदौर में ऐसे एक ही विश्वविद्यालय रहेगा जहाँ पे पूरी फैकल्टी PhD है. तो ऑल द फुल टाइम फैकल्टी आर PhD फैकल्टी. एंड ये नहीं है कि सिर्फ इंदौर से ही हमने फैकल्टी अट्रैक्ट की है, जो बेस्ट फैकल्टी है पूरे नेशन से वो आज इंदौर में आके सिम्बायसिस की ब्रांड की वजह से यहाँ आके बच्चों को पढ़ाई दे रहे हैं. तो बच्चे बहुत खुश हैं कि उनको जो वर्ल्ड क्लास एजुकेशन मिल रहा है, जो पुणे में सिम्बायसिस में मिलता था, वही आज इंदौर में उनको मिल रहा है. एक तरफ से इंदौर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी फैसिलिटी हो गई है, क्योंकि जब पुणे जाते थे सिम्बायसिस पढ़ने तो नेचुरली खर्चे बढ़ जाते थे, चाहे हॉस्टल के ऊपर हो, खाने पीने के ऊपर हो. तो आज वो इंदौर में वही में ही हाई क्वालिटी का एजुकेशन ले पा रहे हैं. तो स्टूडेंट्स आर वेरी हैप्पी विद दिस मॉडल. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच स्टूडेंट्स आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इज द प्रैक्टिकल ट्रेनिंग. तो क्लासरूम बेस्ड एजुकेशन तो बहुत कॉलेजेस और इंस्टीट्यूट्स में देते हैं, पर जो यहाँ की खासियत है तो उसी एक चीज़ के लिए बच्चे बिग नंबर्स में सिम्बायसिस की यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर रहे हैं. यहाँ पे प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के ऊपर बहुत फोकस है. उनको इंटर्नशिप्स के लिए हम लोग ऑलरेडी बाहर भेज रहे हैं, पर एक डेढ़ बरस कंप्लीट नहीं हुआ कि वो ऑलरेडी उनको अपॉर्चुनिटी मिल रही है इंटर्नशिप्स के लिए जाने की. तो उनको आइडिया आ रही है कि कंपनीज में किस टाइप के जॉब्स हैं, मुझे क्या अच्छा लगता है. उसमें से कई स्टूडेंट्स एंटरप्रेन्योर्स भी बनना चाहते हैं कि नहीं, मैं जॉब नहीं लेना चाहता, मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है. तो मुझे लगता है कि ये इस टाइप का जो स्किल बेस्ड एजुकेशन है, ये एक्सपेरिमेंट जो सिम्बायसिस ने पहले इंदौर में शुरू किया है, वो मुझे लगता है कि 2 ईयर्स में लग रहा है कि बहुत सक्सेसफुल हो रहा है. और हमें आशा है कि जो बच्चे यहाँ से पास आउट होके उनके पीछे कंपनियाँ भागेगी, यानी कि वो कंपनी प्लेसमेंट ढूंढ रहे, ऐसा मौका ही नहीं आएगा. कंपनीज ऑलरेडी इन्वॉल्व है इस प्रोजेक्ट में शुरू से, जब यूनिवर्सिटी शुरू भी नहीं हुई थी तब से इंडस्ट्री इज इन्वॉल्व कि हमें इस टाइप की मैन पावर चाहिए, हमें इस टाइप का करिकुलम में इनोवेशन चाहिए. तो इस टाइप के आइडियाज कंटिन्यूसली इंडस्ट्री हमें दे रही है. तो हमें ये कॉन्फिडेंस है कि ये एक्सपेरिमेंट बहुत सक्सेसफुल होगा. और जो भी 2 बरस में मैंने आज तक देखा है तो बच्चे भी बहुत टैलेंटेड हैं. ज़्यादातर बच्चे इंदौर और नियर बाई एरियाज के ही हैं नेचुरली, क्योंकि पुणे भेजने से तो अच्छा है कि वो यहीं पे पढ़ाई करें. तो ज़्यादा बच्चे तो मध्य प्रदेश के ही हैं. तो ये यूनिवर्सिटी यहाँ पे आने से स्टेट को बहुत फ़ायदा हुआ है. और जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की एक स्किल इंडिया की जो एक विजन है, जो वो इतनी बड़ी बात करते हैं आज की स्किल बेस्ड एजुकेशन का क्या महत्व है और
how important skilling India is. And in our country, we are facing a demographic dividend. सबसे ज़्यादा youth हमारे country में अगले 5-10 साल में होने वाले हैं. तो इस type के जो universities हैं, जो कि बच्चों में skilling ला पाए, जिससे कि बच्चे unemployed नहीं रहे, हमारे जो youth हैं, वो unemployed नहीं रहे, और वो अच्छे से अच्छा job या अच्छे से अच्छा अपना कुछ business, small scale business शुरू करें. इस टाइप की यूनिवर्सिटीज़ की बहुत ज़रूरत है. हमारे प्राइम मिनिस्टर और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं, वो भी बार बार वो कहते हैं. पर सिम्बायोसिस ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है, एक हट के कुछ और करें, कुछ अलग करें. तो मुझे लगता है ये एक्सपेरिमेंट बहुत सक्सेसफुल हुआ है, और आप देख ही लेंगे जब कि आप आए हैं. तो मैं आपको इन्वाइट करूँगी कि आप कैंपस और इंफ्रास्ट्रक्चर भी देखें. इसी बिल्डिंग में नीचे एक मॉक बैंक बनाई हुई है, जिससे कि बच्चों को एक्चुअली बैंक में जाने से किस टाइप के ट्रांजेक्शन होते हैं उसकी ट्रेनिंग मिलती है. एक रिटेल स्टोर भी खुला हुआ है, कि जैसे बच्चों को पता चले कि किस टाइप के रिटेल ट्रांजेक्शन वो फेस करेंगे अगर वो जॉब करने होते हैं. तो हमने इस टाइप की लैब्स बनाई है कि जो एक्चुअल प्लेस ऑफ वर्क के बहुत क्लोज है. तो इंजीनियरिंग में भी हमने जर्मनी से 15 करोड़ की मशीनरी इम्पोर्ट की है, जो कि इट इज़ द ओनली इंस्टॉलेशन ऑफ दैट मशीनरी इन इंडिया. इट इज़ कॉल्ड ल्यूकस मिले. इट इज़ अ कंपनी विच इज़ स्पेशलाइज्ड इन डेवलपिंग स्किल बेस्ड इक्विपमेंट, जिससे स्किल ट्रेनिंग हो जाए. नहीं तो बहुत बार बच्चे डरते हैं मशीन को हाथ लगाने से, कि अपने से कुछ गड़बड़ ना हो. तो ये जो स्किल ट्रेनिंग इक्विपमेंट हम खासकर जर्मनी से लाए हैं, इससे भी बहुत बच्चों को एक बहुत अच्छी हाई क्वालिटी ट्रेनिंग मिल रही है. और